अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं माशाल्लाह अदंत दोस्तों कोटा बच्चा है जो अवेलेबल है आसाराम भाई के पास। आसाराम भाई जिनका लोकेशन है कोटा राजस्थान। आप लोगों को अगर हाइट और दांत का वीडियो चाहिए तो आप लोग मांग सकते हैं, ताकि आप लोग को जो भी एक्चुअल हाइट है वो आपको सामने देखने के लिए मिलेगी और दांत में कितना गैप किया है वो भी देखने के लिए मिलेगा। 11 महीने का तो बताया आसाराम भाई ने। माशाल्लाह लेंथ देखिए, प्लेफुल देखिए, फुल कमान में है। चमक वगैरह भी दोस्तों माशाल्लाह बहुत ही अच्छी है। जिस किसी को अगर इंटरेस्ट है तो आप लोग डायरेक्टली बात कर सकते हैं दोस्तों आसाराम भाई से। आसाराम भाई का ये नंबर व्हाट्सएप पे अवेलेबल है। अगर वो कॉल नहीं उठा रहे या किसी कारण उनका कॉल नहीं लग रहा है तो आप लोग इस वीडियो का स्क्रीनशॉट निकाल के उन्हें व्हाट्सएप कीजिए। तो जैसे ही वो फ्री होंगे वो आपको रिप्लाई करेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफिज़। Please subscribe my YouTube channel and share with your all friends. Allah Hafiz dosto. Enjoy the video guys, and again don't forget to share and subscribe.